बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उस्मान अहमद आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप देख रहे हैं सल्वा फूड सीक्रेट्स। आज हम बनाएंगे चिकन पुलाव, जो बहुत ही मज़ेदार और लजीज होता है। रेसिपी बहुत आसान है, आप घर में इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम 1.5 किलो चावल लेंगे, उनको आधा घंटा पहले पानी में भिगो कर रखेंगे। फिर हम चिकन का गोश्त 2 किलो लेंगे, प्याज 4 अदद, टमाटर 4 अदद, हरी मिर्च 10 अदद, हम उनका पेस्ट बनाएंगे। अदरक लहसुन का हम पेस्ट बनाएंगे 4 चाय का चम्मच, साबुत ज़ीरा 3 चाय का चम्मच, नमक 3 चाय का चम्मच, चाइनीज साल्ट 1 चाय का चम्मच, काली मिर्च हम साबुत लेंगे हस्बे ज़ायका, बड़ी इलायची लेंगे 4 अदद, दालचीनी लेंगे 8 अदद, आलू बुखारा 10 अदद, कुटी हुई हम लाल मिर्च लेंगे 1 चाय का चम्मच और हम ऑयल लेंगे 1 पाव। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने एक पतीला लिया, उसमें ऑयल डाला है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो अब हम इसमें चिकन डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे। चिकन डालने के बाद अब हम इसमें प्याज डालेंगे और इसको हम हल्का ब्राउन करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब प्याज और गोश्त हल्का ब्राउन हो जाए तो अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसको 2 मिनट तक फ्राई करेंगे। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे, इसको हम 2 मिनट तक फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसमें हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, इसको हम 2 मिनट तक फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे, आलू बुखारा ऐड करेंगे, ज़ीरा ऐड करेंगे, काली मिर्च साबुत, चाइनीज साल्ट, नमक, बड़ी इलायची और दालचीनी। इन सब को ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से हिलाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 मिनट फ्राई करने के बाद अब हम इसमें 2.5 लीटर पानी डालेंगे। इसको अच्छे तरीके से हिलाएंगे और पानी को अच्छे तरीके से आपने गर्म करना है। पानी आप इतना गर्म करें कि इसमें अच्छे तरीके से उबाल आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब पानी अच्छे तरीके से उबल जाए तो अब हम इसमें चावल डाल देंगे और पानी को खुश्क करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब पानी चावल का अच्छे तरीके से खुश्क हो जाए तो अब हम इसको 20 मिनट के लिए दम देंगे। दम आपने बिल्कुल हल्की आंच पे देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 20 मिनट बाद हम पतीले के ऊपर से ढक्कन उतारेंगे। माशाल्लाह हमारा चिकन पुलाव तैयार है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा चिकन पुलाव तैयार है। माशाल्लाह बहुत ही लजीज और मज़ेदार बना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इसके साथ ही मुझे उस्मान अहमद को इजाज़त दीजिए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।